सो व्हाट्सअप एवरीबॉडी, टुडे हम मिस्टर कॉम्बैट डेली साइफर कोड में आप सभी को बताने वाला हूँ, यानी कि 25 जून का साइफर कोड क्या रहने वाला मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। सबसे पहले यहाँ पे आप लोग को मिस्टर कॉम्बैट डेली साइफर पे आ जाना होगा। उसके बाद ALT टाइप करना होगा। ALT टाइप करने के लिए आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पे आप लोग को डॉट, फिर यहाँ पे डैश, तो यहाँ पे A आ जाएगा। उसके फिर यहाँ पे आप लोग को प्रेस करना है यहाँ पे डॉट, फिर यहाँ पे डैश, फिर यहाँ पे डॉट डॉट, तो यहाँ पे L आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे फिर से आप लोग को डैश प्रेस करना है, तो यहाँ पे आप लोग को ALT हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग को 1 मिलियन कॉइन्स मिल गया, तो फटाफट आप लोगों को क्लेम कर लेना है। उसके बाद अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो।